बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन। सिलसिला है गोट फार्मिंग का और हमारे बहुत प्यारे व्यूअर कॉलर जनाब अजहर साहब अटक से उनकी फरमाइश पे ये मैं एक सीरीज कर रहा हूँ गोट फार्मिंग की। अब देखते हैं कि कमर्शियल लेवल पे अगर आपने कमर्शियल गोट फार्मिंग करनी है तो कौन सी जो हम उसको कहते हैं फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट वो क्या करनी है, जो कि बार बार नहीं करनी, एक दफा कौन सी बड़ी रकम भी लगानी है और क्या क्या करना है। एक तो पहले नंबर पे ये है कि जो मैंने सिस्टम दिए हैं आपको, सेमी इंटेंसिव सिस्टम दिया जिसमें चराई भी एक मुख्तस अरसा के लिए, वक्त के लिए इनको चरागाह में भेजा जाता है, चराई कराई जाती है। फिर उसके बाद आपने इनके लिए जो हाउसिंग है, हाउस रखा हुआ है, बनाया हुआ है, उसके लिए आपने वो उसमें खिलाना होता है। तो लिहाजा पहली तो बुनियादी चीज है कि उनकी चराई के लिए आपको जमीन लेनी है। अगर आपके पास है तो वो तो प्लस पॉइंट है। ये सेमी इंटेंसिव और जो एक्सटेंसिव गोट फार्मिंग है जिसमें सुबह भेजते हैं। गर्मियों में मैंने कहा था कि फजर की नमाज के फौरन बाद सूरज तुलू होने से पहले पहले इनको चरागाह में भेज दिया जाता है। लेकिन सर्दियों में जब औस यानी ड्यू वो खत्म हो, मान सूरज निकल आया हुआ हो, फिर उस वक्त चरागाह में भेजना चाहिए। ये मैं एक पहले वाले प्रोग्राम में शायद ये पॉइंट देना भूल गया था, लेकिन अभी मैं ये बता रहा हूँ को सेमी इंटेंसिव और एक्सटेंसिव ग्रेजिंग के लिए आपको जमीन दरकार है। तो लैंड एक तो पहला। दूसरा ये है कि इनका गोट हाउसिंग, और बगैर जैसा रोटी कपड़ा मकान कहते हैं ना, तो मकान इनके लिए, रिहाइश के लिए गोट हाउसिंग उसका आपने करना है, रिहाइश। और इसी तरह एक ये आपको परमानेंट किस्म के या फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट है ये। और इसके बाद हाउसिंग इनकी हो गई। इसके बाद आपने उनका फीड रूम बनाना है जिसमें आपने ग्रीन फॉडर और दूसरी चीजें ला के रखनी है, या दूसरे कंसंट्रेट्स जो वनडे बनाने हैं वो उन वनडे वगैरह उसके अंदर रखने हैं, वो उसको कहते हैं फीड रूम। वो आपने एक तो वो खर्च करना है, इस पे इन्वेस्टमेंट होगी, ये भी फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट में आएगी। तीसरा ये है कि इनके लिए मशीन चाहिए होगी चारा काटने के लिए। वो जो होता है ना कटर, वो चारा काटने वाली मशीन, वो आपको वो कटिंग मशीन और जो डेली आपको इस्तेमाल में वो लानी होगी। और इस तरह एक आपको फ्रिज वो रखना है, या अगर डीप फ्रीजर भी रख लें तो ज्यादा बेहतर है। और ख़ास तौर पे फ्रिज रखना इसलिए ज़रूरी है, उनमें मेडिसिन आपने रखनी है और उसमें वैक्सीनेशन आपने जो करनी है, इनको अफासी टीके वो भी उसमें रखने हैं। और इसके अलावा जब दूध की चुवाई करेंगे वो ज़्यादा, वो भी आपने उसको कोल्ड स्टोरेज तो उसके लिए चाहिए होता है। तो फ्रिज इज़ द बेस्ट कोल्ड स्टोरेज। फ्रिज वगैरह वो रेफ्रिजरेटर जिसको कहते हैं, ये आपके लिए, ये भी आपने फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट है, आपने वो खर्च करना है। इसके बाद वाटर सप्लाई के लिए एक टैंक, वो पानी का वो ज़रूरी है। और ये आप देख लें, इसके लिए हो सकता है आपको बोर भी कराना पड़े। अगर पानी का बोर करवा लें, जिस जगह पे आपने हाउसिंग इसकी की है, बोर कर लें। अगर जो कमेटी का या कोई और जो सरकारी पाइप से पानी आता है वो नहीं दस्तयाब,
तो आप अपना बोर कराएं और ज़बरदस्त अपना पानी खुद ही उसमें से वो सक कर लिया करें, निकालें। और ऊपर एक टैंकी, पानी की टैंकी, वो तो मैंने कहा ना, वाटर सप्लाई टैंक, वो बहुत ज़रूरी है। इसके बाद इसके लिए आपने एक वो फीडिंग के लिए जो खुरलियाँ होती हैं वो भी बनानी है। और इसके अलावा इनके लिए पानी की पीने के लिए भी एक अलग से वो मैं आपको आइंदा बताऊंगा कि वो भी किस तरह आपने बनाना है पानी के लिए। इस तरह इनका एक आपको वेइंग स्केल यानी कंडा, जिसको आम जुबान में कहते हैं, कंडा कहते हैं, कांटा कहते हैं क्या, जिसपे वेट करते हैं, इंग्लिश में तो उसको कहते हैं वे स्केल। स्केल जस्ट के इनका वक्तन फवक्तन हमने इनका वजन भी करना होता है और रिकॉर्ड रखना होता है कितना वेट इसने गेन किया है कितने। और इसी तरह जब आप जो बनाते हैं क्या उसको कहेंगे, फीड बनाएंगे, तो उसमें भी तोल के कोई चीज़ें वे करके तो फिर उनको मिक्स करना होता है, फिर सारा वेट। तो वेइंग मशीन बहुत ज़रूरी है, वे स्केल इसको कहते हैं, वो कांटा या कंडा वो ज़रूर रखें। इसी तरह ये व्हील बैरो इसको कहते हैं, ये रेड़ियाँ नहीं होती, रेड़ी भी वो बहुत ज़रूरी होती है, रेड़ियाँ एक दो ज़रूर रखें। इसी तरह आपको कस्सियाँ वो चाहिए होंगी, स्पेड्स जिनको कहा जाता है। और इसी तरह रस्से वगैरह, रस्सियाँ वो बहुत ज़रूरी हैं। और इसी तरह आपको उनको देख लें, पाइप वगैरह ज़रूरत होती है, वो पाइप हो गए। ये मेरी जान ये फिक्स्ड किस्म के आइटम्स हैं, ये इसके लिए फिक्स्ड इसको हम इन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो इस नशिस्त में यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि कौन सी इनकी रिक्वायरमेंट्स हैं एक कमर्शियल लेवल पे जब आपने गोट फार्मिंग शुरू करनी है। तो दुआओं में याद रखें, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपको और बहुत सारी चीज़ें मैं दूंगा, कौन कौन सी मेडिसन, कौन से कंसनट्रेट्स आपने बनाने, बहुत सारी चीज़ें। फिर इनका बाड़ों के बारे में बताएंगे कि बाड़ा कितना और कितनी ज़मीन दरकार है, क्या करना है। और ये अगले प्रोग्राम्स जो होंगे ना, उनमें एक एक करके इंशाल्लाह ताला मैं उनको लूँगा। और इसी तरह जो ब्रीड्स होंगी वो भी एक एक ब्रीड और किस इलाके के लिए, वो सारी चीज़ें आइंदा प्रोग्रामों में आप देखते रहेंगे। जुड़े रहें इस चैनल के साथ और वेट करें, जो नया प्रोग्राम होता है वो जो ही रिकॉर्ड होता है उसके बाद अपलोड हो जाता है आपके पास। ये आप भले जिस वक्त आपको फरागत हो उसी वक्त आप लगा के देख सकते हैं। दुआओं में याद रखें। फ़ीमानिल्लाह। इस प्रोग्राम का इख्तिताम इस हदीस मुबारक पर कर रहा हूँ। हज़रत अबू अब्दुर्रहमान अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, कौन सा अमल अल्लाह को ज़्यादा महबूब है? आपने फरमाया, अपने वक्त पर नमाज पढ़ना। मैंने कहा, फिर कौन सा? आपने फरमाया, वालिदैन के साथ नेकी करना। मैंने कहा, फिर कौन सा? आपने फरमाया, अल्लाह के रास्ते में जहाद करना। ये मैं बुखारी और मुस्लिम से कोट कर रहा हूँ। दुआओं में याद रखें। फ़ीमानिल्लाह। पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश से कॉल्स जुम्मा के सिवा रोज़ाना सुबह 11 से दोपहर 1 बजे तक ली जाएंगी और यूरोप और बैरून ममालिक से कॉल्स शाम 4 बजे से 5 बजे तक ली जाएंगी। इन औकात पर 0333 5121 879
पे डॉक्टर अशरफ साहिबजादा से रब्ता करें। शुक्रिया।